नमस्ते दोस्तों, आज हम इंडिया के बाजार में हैं। बाजार देखो कितनी सारी मसाले, खुशबू से ही मुंह में पानी आ गया। मसाला बहुत गरम पर बहुत मजेदार, तुम भी ट्राई करो। मजेदार। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब।